यस मैम। यस ओके, तो वेलकम टू योर फिजिक्स क्लास। एंड इन टुडे फिजिक्स क्लास वी विल डिस्कस अबाउट द कैरियर कंसंट्रेशन। वी विल डिस्कस अबाउट कैरियर कंसंट्रेशन। इन वैलेंस बैंड एंड सेकेंड we will discuss carrier concentration in conduction band. Right, so we will calculate these carrier concentration with the help of mathematical formula. Right, so there is one mathematical derivation that we will discuss in today class. So in conduction band, in conduction band there is a presence of electron, so we will calculate electron concentration. In conduction band and second holes concentration in valence band. Because today we are discussing about the carrier concentration in the case of intrinsic semiconductor, right? So this is a case of intrinsic semiconductor. We discussed that there are two types of semiconductor. First is a intrinsic semiconductor, and second is a extrinsic semiconductor. So in both type of semiconductors, we will calculate the carrier concentration. So in today class we are going to discuss carrier concentration in intrinsic semiconductor, right? So if we go back to previous lecture, so this is a conduction band and this is valence band, and when we are providing some energy, then electrons will jump to here, which are free to move, and there is a presence of vacancy inside the valence band, right? So we will calculate this concentration of holes, hole concentration, and these electrons reach here after providing energy. So we will calculate the concentration of electron inside the conduction band, because these electrons are free to move and they are responsible for the conduction inside the intrinsic semiconductor, right? So we will discuss these two things one by one. So electron concentration I am denoting with N, and hole concentration I am denoting with P. We have to calculate N, that denotes the concentration of electron inside the conduction band, and P denotes the concentration of holes inside the valence band, right? Now we start the mathematical derivation. So for the mathematical derivation, this electron concentration depends upon two parameters. It depends upon carrier concentration first is a Fermi Dirac function, and second is a density of the states. Density of state. Carrier concentration, either I can talk for N or I can talk for P. Dono hi carrier concentration kis pe depend karenge? It will depend upon a Fermi Dirac function, and second, it will depend upon the density of states, right? So
First, we will discuss what is Fermi Dirac function. This Dirac function is a new function for all of you. Basically, जो ये Fermi Dirac function यहाँ पे use किया गया है, ये quantum mechanics से उठाया गया है. It is a well-known function from the quantum mechanics. In your entire BTech syllabus, you will study different types of physics. तो उसमें आपका एक quantum mechanics भी आपका part of physics है. तो उस physics के अंदर आप इस Fermi Dirac function को पढ़ोगे और उसका mathematical derivation भी है कि but it is a mathematical derivation of this Fermi Dirac function, right? तो basically आपका जो Fermi Dirac function है, it is a probability function. This is a probability function because जो आपका quantum mechanics होता है, it depends upon the probability. ये पूरी जो physics है, quantum physics, it is based on the probability. यहाँ पे हम किसी भी object की exact position को नहीं बता सकते हैं, सिर्फ हम उसकी probability को बता सकते हैं. तो it is totally based on the probability. तो means it is a probability function for finding position of a particle, for finding position of a object, right? So what is a mathematical term of this Fermi Dirac function? So it is denoted with F. F stands for Fermi. And यहाँ पे हम energy states की बात कर रहे हैं, energy states की probability की बात कर रहे हैं. तो F E it denotes a Fermi Dirac function. और it is basically एक exponential function है और उसका जो value होगा that is e की power e minus e f divided by kt plus 1. This is a Fermi Dirac function which I used here directly from the quantum mechanics. तो यहाँ पे मैंने इसको डायरेक्टली यूज किया है बिकॉज हम बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे. अगर हम इसको ड्राइव करने लगे तो इट इज अ वेरी लॉन्ग डेरिवेशन. तो यू हैव टू यूज इट डायरेक्टली, राइट? यहाँ पे क्या है, के के इज अ बोल्ट्जमैन कॉन्स्टेंट. टी इज द टेम्परेचर. EF is a, E stands for energy और इसके सब्सक्रिप्ट में मैंने F लगाया, means that is a Fermi energy. That I will discuss in the coming lectures कि what is a Fermi energy, right? E stands for energy और इसके सब्सक्रिप्ट में मैंने F लिखा, means this denotes the Fermi energy and E is a total energy. Right? तो दिस इज अ Fermi Dirac फंक्शन. तो एक डिपेंडेंस हमने डिस्कस कर ली कि जो कैरियर कंसेंट्रेशन वो किस पे डिपेंड करेगा, Fermi Dirac फंक्शन पे, राइट? सेकंड है डेंसिटी ऑफ द स्टेट. तो डेंसिटी ऑफ स्टेट को भी हम यहाँ पे डायरेक्ट यूज करने वाले हैं और डेंसिटी ऑफ स्टेट को हम डिनोट करेंगे. इसका भी एक मैथमेटिकल डेरिवेशन है, वो भी आपका कमिंग यूनिट्स के अंदर आएगा कि डेंसिटी ऑफ द स्टेट्स. इसको हम डिनोट करें डीई से. डी स्टैंड्स फॉर डी डेंसिटी और किसकी है, एनर्जी स्टेट्स की. इसका जो नोटेशन मैंने यूज किया है, Fermi Dirac फंक्शन का नोटेशन मैंने यूज किया, दैट इज एफ ई, दैट इज अ Fermi Dirac फंक्शन ऑफ अ गिवन एनर्जी स्टेट. And density of state is denoted by D. D stands for density of the available energy states, DE. Right? तो ऐसे के बारे में मैं already आपको बता चुकी हूँ. And what about density of state? तो जो density of the state है वो basically क्या बताता है? This is your conduction band. This is your valence band. And this is your conduction band. So in conduction band, there are number of available energy states.
राइट. तो यहाँ पे इट डिस्क्राइब द डेंसिटी ऑफ दीज अवेलेबल एनर्जी स्टेट्स एंड इट इज इक्वल टू, देर इज वन मैथमेटिकल फॉर्मूला ऑफ डेंसिटी ऑफ स्टेट दैट इज 4π अपॉन एच क्यूब 2m का पावर 3/2 e की पावर 1/2. ये भी मैंने डेंसिटी ऑफ स्टेट का डायरेक्ट फॉर्मूला यहाँ पे यूज किया है कि यहाँ दिस इज अ 4π इज अ कॉन्स्टेंट, h यहाँ पे क्या है, प्लैंक्स कॉन्स्टेंट, h इज अ प्लैंक्स कॉन्स्टेंट हियर. ये वैल्यू मैं यहाँ सीधी यहीं पे लिख रही हूँ, 1 upon e की पावर e minus ef divided by kt plus 1. राइट इसको मैं यहां से रब कर रही हूं. एंड m क्या है, बिकॉज हम किसकी बात कर रहे हैं, वी आर कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन द कंडक्शन बैंड, और कंडक्शन बैंड में क्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं. तो यहाँ पे जो मास होगा, दिस इज अ मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, तो इसको आप एम ई से भी डिनोट कर सकते हो. दिस इज अ मास ऑफ इलेक्ट्रॉन और ई है हमारे पास क्या है, काइनेटिक एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन इन वैलेंस बैंड, इन कंडक्शन बैंड, बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट द कंडक्शन बैंड, क्योंकि हम इलेक्ट्रॉन का कंसंट्रेशन निकाल रहे हैं. तो कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन इनसाइड द कंडक्शन बैंड, तो ये जो ए है, दिस इज द काइनेटिक एनर्जी. तो बेसिकली ये हमारे पास क्या है, टोटल एनर्जी है ई, और ई सी इज द एनर्जी एट द बॉटम ऑफ दिस कंडक्शन बैंड, बिकॉज कंडक्शन बैंड का एक अपर बाउंड्री है और एक लोअर बाउंड्री है. दिस डिनोट्स कंप्लीटली कंडक्शन बैंड. तो इसका जो लोअर जो स्टेट होगा उसकी एनर्जी मैंने क्या कही, ई सी, और जो टोटल एनर्जी है दैट इज ई. तो व्हाट यू कैन से कि इसके अंदर जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनका जो काइनेटिक एनर्जी पोजेस करेगा दैट इज ई माइनस ई सी. तो यू कैन रिप्लेस दिस एनर्जी ई विद ई माइनस ई सी. दिस इज अ काइनेटिक एनर्जी पोजेसिस बाय द इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट इन साइड द कंडक्शन बैंड. राइट, तो व्हाट यू कैन से कि आपका जो डेंसिटी ऑफ स्टेट है, डेंसिटी ऑफ स्टेट यहाँ पे आपको दिख नहीं रहा है, सो हेयर आई कैन, यू कैन मॉडिफाई दिस टर्म लाइक दिस, 4π अपॉन एच क्यूब टू एम ई का पावर 3/2 एंड हेयर ई माइनस ई सी की पावर 1/2. राइट, तो यहाँ पे हमने दोनों फंक्शन डिस्कस कर लिए कि आपका जो इलेक्ट्रॉन का कंसंट्रेशन कौन से दो पैरामीटर्स पे डिपेंड करेगा. फर्स्ट इज द डिराक फंक्शन एंड सेकेंड इज द डेंसिटी ऑफ स्टेट. राइट, तो यहाँ पे इसको मैं बोल रही हूँ, दिस इज इक्वेशन नंबर 1, ये हमारा इक्वेशन नंबर 1 हो गया एंड दिस इज इक्वेशन नंबर 2. राइट, तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमें टोटल कंसंट्रेशन आपने निकालनी है. यू हैव टू कैलकुलेट दिस टोटल कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन इनसाइड द कंडक्शन बैंड. तो व्हाट यू कैन डू कि हम यहाँ पे स्मॉल कंसंट्रेशन निकाल लेते हैं, dn, स्मॉल पोर्शन का कंसंट्रेशन निकाल लेंगे. एंड इफ आई इंटीग्रेट ऑन द बोथ साइड, इसको अगर मैं इंटीग्रेट कर दूंगी तो यू आर एबल टू कैलकुलेट द टोटल कंसंट्रेशन. बिकॉज कोई भी हम मैथमेटिकल डेरिवेशन करते हैं तो अगर हम उसमें स्मॉल पार्ट का कर ले और उसको इंटीग्रेट कर दें बोथ साइड, देन यू आर एबल टू कैलकुलेट द कैरियर कंसंट्रेशन ऑफ एंटायर कंडक्शन बैंड. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, dN दैट इज इक्वल टू, इट डिपेंड्स ऑन फर्मी डिराक फंक्शन, डेंसिटी ऑफ द स्टेट इन द अवेलेबल एनर्जी स्टेट dE. And if I integrate on the both side,
अगर मैं इसको इंटीग्रेट कर दूं और इसमें इसका जो लिमिट होगा एनर्जी का लिमिट, जो इंटीग्रेशन का लिमिट होगा वो क्या होगा? इसकी लोअर एनर्जी मैंने क्या बताई ई सी और हाइयर एनर्जी मैंने क्या बताई ई, हाइयर एनर्जी मैंने क्या बताई ई, और ई को हम मैक्सिमम वैल्यू कितनी ले सकते हैं, दैट इज इंफिनिटी। तो इसके अंदर जो लिमिट लगेगी दैट इज, दिस इज द लोअर लिमिट ऑफ द कंडक्शन बैंड, इसकी जो लोअर एनर्जी लिमिट रहेगी वो इसी रहेगी और जो मैक्सिमम लिमिट रहेगी दैट गोज टू इंफिनिटी। सिमिलरली हेयर सेम लिमिट हम लगाएंगे लाइक दिस। नाउ यू हैव वैल्यू ऑफ दिस, ये हमने यहाँ पे लिख दी है, आपके पास इसका भी वैल्यू है, जस्ट यू हैव टू पुट दिस टू वैल्यूज इन दिस इक्वेशन। और यहाँ पे अगर हम इसको इंटीग्रेट करेंगे इस लिमिट के अंदर तो यहाँ पे क्या बन जाएगा टोटल लेंथ, लेफ्ट हैंड साइड में आपके पास क्या बन जाएगा टोटल लेंथ, दैट इज द टोटल कंसेंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन इनसाइड द कंडक्शन बैंड। और यहाँ पे आपको इसको सोल्व करना है इन द लिमिट ऑफ ई सी टू इंफिनिटी, फर्मी डिराक फंक्शन, डेंसिटी ऑफ द स्टेट इन द इंटीग्रेशन लिमिट ऑफ डीई। ये हमारे पास क्या हो गया ईसी, ये अभी भी आपको नहीं दिख रहा है तो इसको मैं छोटा सा लिख देती हूँ ईसी, राइट। तो जस्ट अब हमें क्या करना है, वी हैव टू पुट दीज टू वैल्यूज, हमें यहाँ पे इनका वैल्यूज पुट करना है। तो जब हम इनका यहाँ वैल्यू पुट करेंगे तो इसको हम फर्दर मॉडिफाई करेंगे, आपका जो डेंसिटी, जो आपका फर्मी डिराक फंक्शन है, फर्मी डिराक फंक्शन मैंने आपको क्या बताया है, फर्मी डिराक फंक्शन e माइनस ई एफ डिवाइडेड बाई के टी प्लस वन, दिस इज योर फर्मी डिराक फंक्शन, राइट। अब यहाँ पे हम रूम टेम्परेचर की बात करें, बिकॉज कंडक्शन बैंड के अंदर इलेक्ट्रॉन कब जाएंगे, एट जीरो केल्विन टेम्परेचर की तो हम बात नहीं करेंगे क्योंकि एट जीरो केल्विन टेम्परेचर इट बिहेव्स एज अ इंसुलेटर। तो यहाँ पे हमारे इलेक्ट्रॉन्स वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में कब जाएंगे, जब हम उनको कुछ एनर्जी देंगे, वी विल प्रोवाइड सम टेम्परेचर। तो अगर मैं यहाँ पे इस कंडीशन की बात करूँ एट रूम टेम्परेचर, अगर मैं यहाँ, हेलो, कुछ डाउट है क्या? अगर इफ यू टॉक फॉर द रूम टेम्परेचर, तो इट एट रूम टेम्परेचर ये जो वैल्यू होगी ई माइनस ई एफ इज ग्रेटर वेरी वेरी लार्ज देन के टी, क्योंकि जो के इज अ बोल्ट्जमैन कॉन्स्टेंट एंड टी इज अ टेम्परेचर, और रूम टेम्परेचर पे अगर हम इसकी वैल्यू की बात करें तो ये वैल्यू बहुत छोटी होती है, दैट इज 0.026। तो मींस ये जो वैल्यू बहुत कम होगी एज कम्पेयर टू दिस वैल्यू, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो व्हाट यू कैन से कि आपके पास जो वैल्यू होगी, ये जो डिनोमिनेटर की जो वैल्यू है दैट इज इक्वल टू, ये आपको दिख रहा है यहाँ पे, व्हाट यू कैन से कि इसकी जो वैल्यू होगी, मैं यहाँ लिख देती हूँ, at room temperature, at room temperature e minus ef is very very large than kt। जब ये condition हम follow करेंगे तो what you can say कि जो exponential की power e minus ef divided by kt plus 1, that will be approximate equal to e to the power e minus ef divided by kt। unity इसी के अंदर balance हो जाएगा। तो अब हमारा जो Dirac function बन गया, वो modified Dirac function हमारा क्या बना, that is equal to 1 upon e to the power e minus ef
डिवाइडेड बाई के टी. पहले तो इसके एडिशन में हमने क्या लगाया था, दैट इज वन. अब वो वन इसके साथ ही बैलेंस हो गया है जब हमने स्पेशल केस की बात की एट द रूम टेम्परेचर. हम जो इलेक्ट्रॉन्स का जंप करवा रहे हैं वो किससे करवा रहे हैं, एट द रूम टेम्परेचर, राइट. तो जब हमने ये कंडीशन इसमें इंपोज की तो आपका जो डिराक फंक्शन इज अ लिटिल बिट मॉडिफाइड. तो हम मॉडिफाइड डिराक फंक्शन की यहाँ बात करेंगे. तो फाइनली हमारे पास क्या इक्वेशन है, लेफ्ट हैंड साइड में हमें एन मिल गया एंड राइट हैंड साइड में e minus EF divided by KT into 4 pi upon H cube 2 ME e power 3 by 2 and here is e minus EC e power 1 by 2, right. So, मैंने यहाँ पे ये जो हमारी equation आई थी उसके अंदर Dirac function की value put की है. This is a value of Dirac function and this is a value of density of the state. और integration हमें किसके respect में करना है, with respect to dE, right. तो मैंने ये equation simply लिख दी. हमारे पास ये equation थी और इस equation में हमने n को as it is लिख दिया on the right left hand side. Right hand side में पहले मैंने Dirac function लिखा है, modified Dirac function at the room temperature, right. And this is the density of the state. और last में हमने इसको integrate करा है with respect to dE, having limits from 0 to infinity, right? तो अब यहाँ तक आपका half derivation हो चुका है. तो just आपने क्या ध्यान रखना है? You have to remember कि जो concentration है electron की या holes की, it depends upon two parameter. First is a Fermi Dirac function, that is a probability function, और वो हमने कहाँ से लिया, quantum mechanics से. And second, it depends on the density of the states inside the conduction band. तो उन दोनों की value हमने यहाँ पे put की है और अब हम इसको integrate करेंगे. Now we have to integrate this. तो यहाँ पे जो कांस्टेंट टर्म है, दिस इज अ कांस्टेंट टर्म, ये भी कांस्टेंट टर्म है, इसके साथ डी नहीं आ रहा, तो इनको हम क्या कर देंगे, आउटसाइड द इंटीग्रेशन हम यूज कर लेंगे. तो आपका जो एन इज इक्वल टू 4 पाई अपॉन एच क्यू 2 एम ई की पावर 3 बाई 2, दीज टर्म्स आर कांस्टेंट हियर, राइट. तो हमारा इनसाइड क्या रह गया, 0 टू इंफिनिटी. It is a simple mathematics. अगर आप notebook में खुद से करोगे तो you will be able to solve all these mathematical steps, right? तो यहाँ पे हमारे पास इसको मैं ऊपर भी लिख सकती हूँ या नीचे रहने दीजिए, e की power e minus e f. इसके अंदर मैं एक modification कर रही हूँ. What I am doing? इसके अंदर मैंने ec को add कर दिया और ec को subtract कर दिया. तो there will be the no change. इसी एनर्जी को मैंने ऐड किया है इसके अंदर और इसी को मैंने क्या किया है, सब्सट्रैक्ट किया है, डिवाइडेड बाय केटी. और बाद की टर्म हमारे पास ये तो हमने बाहर लिख दिए और रिमेनिंग टर्म हमारे पास क्या है, ई माइनस ईसी का पावर 1/2 एंड हियर इज डीई, राइट. तो मैंने जस्ट क्या किया है, कांस्टेंट टर्म को मैंने आउटसाइड द इंटीग्रेशन लिखा है. ये जो डिराक फंक्शन था, डिराक फंक्शन आपके पास ये था, इसके अंदर मैंने ईसी को ऐड कर दिया और ईसी को सब्सट्रैक्ट कर दिया. वो मैंने क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे ई माइनस ईसी का फंक्शन है. तो मैं ये चाह रही हूँ कि आपका यहाँ पे भी ई माइनस ईसी का फंक्शन बने फॉर ईजी इंटीग्रेशन. नेक्स्ट स्टेप के अंदर हमारा लेफ्ट हैंड साइड एज इट इज रहा, राइट हैंड साइड में हमारी ये टर्म रही. राइट. अब यहाँ पे देखिए कि मैं ई माइनस ईसी को
अलग रख लेती हूँ ई माइनस ई सी, क्योंकि मुझे यहाँ पे यही चाहिए, इसके रेस्पेक्ट में हमें इंटीग्रेशन करना है। और जो रिमेनिंग है ई एफ और ई सी, इसको मैं बाहर ले लेती हूँ बिकॉज दीज आर द कॉन्स्टेंट हेयर, हमें इंटीग्रेशन विद रेस्पेक्ट टू ई करना है। तो व्हाट यू कैन से कि हमारे पास e की पावर ई एफ माइनस ई सी डिवाइडेड बाई के टी, ये टर्म आपकी बाहर आ गई इंटीग्रेशन से। ये कैसे कर सकते हो, अगर मैं इसको सोल्व करना चाहूं तो मैं यहाँ पे आपको इजी स्टेप में करके दिखा लेती हूँ। इसको हम क्या लिख सकते हैं, ई माइनस ई सी डिवाइडेड बाई के टी इंटू ई की पावर माइनस ई एफ माइनस ई सी डिवाइडेड बाई के टी। मैंने इसको दो पार्ट में ब्रेक कर लिया है, एक बार तो मैंने ई और ई सी को लिखा है और दूसरे पार्ट में मैंने ई एफ और ई सी को लिखा, तो नेगेटिव यहाँ पे कॉमन आ गया, तो ई एफ माइनस ई सी, तो इस टर्म को मैंने क्या कर दिया, इंटीग्रेशन से बाहर लिख दिया। ये यहाँ पे डिनोमिनेटर में था, तो वहां पे अगर हम इसको ऊपर लेके जाएंगे तो ये नेगेटिव साइन क्या हो जाएगा, पॉजिटिव साइन हो जाएगा, राइट। इट इज अ सिंपल मैथमेटिक्स स्टेप। तो हमारे पास इनसाइड द इंटीग्रेशन क्या बचा, इनसाइड वी हैव वन अपॉन एक्सपोनेंशियल की पावर e माइनस ई सी डिवाइडेड बाई के टी, और इसको भी मैं नेगेटिव लिखे ऊपर ही लिख देती हूँ, दैट इज e माइनस ई सी डिवाइडेड बाई के टी। क्योंकि डिनोमिनेटर में था, उसको ऊपर लाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव साइन। अब यहां पे क्या है, e माइनस ई सी का पावर 1/2 इंटू डी ई, लिमिट हमारी क्या रहेंगी, 0 to infinity, राइट। सभी स्टेप समझ आ रहे हैं, नाउ वी विल सोल्व इट फर्दर। अगर हम इसको फर्दर सोल्व करेंगे तो इस इंटीग्रेशन को हमें सोल्व करना है, ये सभी टर्म तो हमारी क्या बन गई है, ऑल दीज आर द कॉन्स्टेंट, ये हमारा सब क्या है, कॉन्स्टेंट है जो इंटीग्रेशन के बाहर पड़ा है। इनसाइड वी हैव टू सोल्व दिस इंटीग्रेशन, तो व्हाट यू कैन डू कि इस पूरी टर्म को मैं एक्स मान लेती हूँ, ई माइनस ई सी अपॉन के टी, दैट इज अज्यूम टू बी एक्स, राइट। तो व्हाट यू कैन राइट, ई माइनस ई सी दैट इज इक्वल टू के टी इंटू एक्स, एंड डी ई आपके पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, डी ई इज इक्वल टू के टी इंटू डी एक्स। तो इस पूरी टर्म को मैंने x माना, तो d का वैल्यू क्या आ गया, kt into dx। एंड व्हाट अबाउट लिमिट्स, एक बार अगर मैं e की वैल्यू क्या रख दूं, सॉरी यहाँ पे लिमिट्स जीरो नहीं है, लिमिट्स तो हमारी e सी चल रही है अभी तक, ये मैंने मिस्टेक से लिख दिया। तो जब मैं लिमिट को e इज इक्वल टू ई सी लिखूंगी तो हमारी लिमिट क्या हो जाएगी, x का लिमिट जीरो, और जब मैं e इज इक्वल टू इंफिनिटी लिखूंगी तो इसका लिमिट क्या हो, x इज इक्वल टू इंफिनिटी, बिकॉज अभी तक ये किस में था, इंटीग्रेशन dE के रेस्पेक्ट में था। नाउ आई एम कन्वर्टिंग दिस इंटीग्रेशन इन टर्म्स ऑफ dx, तो जहां पे भी एनर्जी का टर्म होगा उसको मैंने किसमें कन्वर्ट कर दिया है, इन टर्म्स ऑफ x। तो यहाँ पे मैंने x की टर्म में करा, तो जहां पे भी ये वैल्यू होगी वहां पे हम इसको x लिखेंगे, ये वाली टर्म होगी तो इसको के टी एक्स लिखेंगे, डी को इन टर्म्स ऑफ डी एक्स लिखा है, और जो लिमिट्स होंगी, अब लिमिट्स हमारी क्या बन जाएगी, जीरो टू इंफिनिटी। इन टर्म्स ऑफ एनर्जी आपकी लिमिट्स क्या थी, ई सी टू इंफिनिटी थी, और इन टर्म्स ऑफ डी एक्स लिमिट्स आर फ्रॉम जीरो टू इंफिनिटी, राइट। अब इसको फर्दर सोल्व करते हैं, तो यहाँ पे आपके पास क्या हो जाएगा, इस स्टेप को मैं रिमूव कर रही हूँ, देर इज नो नीड फॉर दिस स्टेप। तो n का वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगा, कॉन्स्टेंट टर्म को मैं एज इट इज लिख रही हूँ, मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगी, एंड लिमिट्स अब हमारी क्या बनेगी, जीरो टू इंफिनिटी, लिमिट्स आर नाउ जीरो टू इंफिनिटी। अब इसका वैल्यू देखिए, ये यहाँ पे क्या बन जाएगा, e की पावर माइनस एक्स, ये वाली टर्म हमने क्या मानी है, x मानिए, एंड हियर
e माइनस ec का वैल्यू क्या है ktx, तो इट बिकम k tx की पावर 1/2, राइट। और जो हमारा de है, de का वैल्यू क्या निकाला हमने, kt इंटू dx। तो जो एंटायर इंटीग्रेशन था उस टर्म को मैंने किसमें कन्वर्ट कर दिया है, इन टर्म्स ऑफ x, लिमिट्स भी हमारी x की टर्म में है, और जो इसके अंदर के जो वैल्यू जो पैरामीटर्स थे वो भी सब किसमें कन्वर्ट हो गए हैं, इन टर्म्स ऑफ x, राइट। तो अब हम इसको फर्दर सॉल्व करेंगे, तो कुछ टर्म्स अभी भी हमारे पास कॉन्स्टेंट है, ये वाला टर्म कॉन्स्टेंट है, ये वाला टर्म कॉन्स्टेंट, तो इसको फिर से हम क्या कर देंगे, बाहर लिख देंगे। तो बाहर लिखेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, दैट इज कॉन्स्टेंट n इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट kt का पावर 1/2 और kt का 1, तो इट बिकम kt का पावर 3/2, एंड इनसाइड वी हैव 0 टू इंफिनिटी, एंड हियर इज e की पावर माइनस x एंड x की पावर 1/2 dx। राइट right? और ये आपने 12th क्लास में पढ़ा होगा कि इसका जो इंटीग्रेशन होता है दैट इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ पाई बाई 4। जब आपने मैथमेटिक्स में इंटीग्रल इंटीग्रेशन का चैप्टर पढ़ा होगा तो उसके अंदर इंटीग्रल एक आता है कि एक्सपोनेंशियल की पावर माइनस एक्स इंटू एक्स का पावर 1/2 डी एक्स, उसका डायरेक्ट हम इंटीग्रेशन यूज कर सकते, दैट इज पाई बाई 4 का स्क्वायर रूट, राइट। तो यहाँ पे मैं इसको डायरेक्ट यूज करूंगी, तो इसको मैं रिमूव करके व्हाट यू कैन सी कि यहां पे हमारे पास इसका डायरेक्ट वैल्यू क्या आ गया, रूट पाई बाई 4, रूट पाई बाई 4। अगर आप इसको सोल्व करने बैठोगे तो इट्स वेरी टाइम कंज्यूमिंग, तो जस्ट यू हैव टू यूज डायरेक्टली कि हमारे पास इसका डायरेक्ट वैल्यू होता है दैट इज स्क्वायर रूट ऑफ पाई बाई 4। तो हमारे पास ये आ गया, दिस इज द कंसेंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन इन साइड द कंडक्शन बैंड। अब मैं कॉन्स्टेंट की वैल्यू एज इट इज लिख दे रही हूँ, दैट इज 4 pi एच क्यूब 2 mE की पावर 3/2, एंड हियर इज kT की पावर 3/2, रूट पाई बाई 4, एंड e की पावर माइनस e की पावर EF minus EC divided by KT। यही हमारे पास वैल्यू आया है। अब कुछ टर्म ये भी 3/2 पावर है, ये भी 3/2 पावर है, इनको हम मर्ज कर सकते हैं और इसको भी इनसाइड लिख सकते हैं, एक पावर ये भी पाई का पावर 1/2, यहाँ पे भी पाई का पावर 1 है, तो पाई का पावर भी क्या हो गया, 3/2 हो गया। तो वट यू कैन से, और इस 4 से ये हमारा कैंसिल होकर 2 रह जाएगा क्योंकि स्क्वायर रूट ऑफ 4 है, तो 2 को यहाँ से करेंगे तो इट बिकम्स 2। तो यहाँ पे आपके पास जो वैल्यू आएगी एंड का जो वैल्यू हमें मिला दैट इज 2, पाई भी आपका अंदर चला गया, 2 pi me kt upon h square, इसका कंप्लीट का पावर 3/2। ये स्टेप समझ आए, मैंने इनको मर्ज किया, पाई भी इसके अंदर ही मर्ज हो गया क्योंकि पाई की पावर 1 और पाई का पावर 1/2, इट इज 3/2, तो मैंने इसके अंदर लिख दिया। अब यहाँ पे h की क्यूब है तो h की क्यूब को मैं क्या लिख सकती हूँ, h स्क्वायर का पावर 3/2, राइट। तो ये यहाँ पे अगर इसको करेंगे तो अगेन क्या बन जाएगा, h का क्यूब बन जाएगा। तो ये सब टर्म्स का पावर क्या हो गया, 3/2। एंड यहाँ पे आपके पास बाहर क्या और अदर टर्म क्या आ रही, ई एफ माइनस ई सी डिवाइडेड बाई के टी, राइट। तो यहाँ पे ये जो टर्म हुई, दिस इज अ कैरियर कंसेंट्रेशन, इलेक्ट्रॉन कंसेंट्रेशन, दिस इज अ इलेक्ट्रॉन कंसेंट्रेशन इन
कंडक्शन बैंड। और जो ये टर्म होगी इस टर्म को मैं क्या बोलूंगी, दैट इज कैपिटल एन सी। इस टर्म को आई एम डिनोटिंग कैपिटल एन सी, दैट इज डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन कंडक्शन बैंड। तो व्हाट यू कैन से एन इज इक्वल टू एन सी बिकॉज ये सारे टर्म क्या है, कॉन्स्टेंट है। तो इसको मैंने कैपिटल एन सी का नाम दिया, दैट इज डेंसिटी ऑफ द इलेक्ट्रॉन इनसाइड द कंडक्शन बैंड। और ये टर्म क्या हो गई, ई एफ माइनस ई सी डिवाइडेड बाई के टी। सो दिस इज द डेरिवेशन फॉर इलेक्ट्रॉन कंसेंट्रेशन इनसाइड द कंडक्शन बैंड। राइट, तो जस्ट आपने यहाँ पे कुछ मैथमेटिकल फॉर्मूलेस को डायरेक्टली यूज करना, दैट इज फर्मी डिराक फंक्शन एंड डेंसिटी ऑफ द स्टेट। और जस्ट उसके बाद आपने क्या करना है, इसको इंटीग्रेट कर देना है विद रेस्पेक्ट टू लिमिट ईसी टू इंफिनिटी। और अगर हमें सिमिलरली वी विल कैलकुलेट होल कंसेंट्रेशन, होल कंसेंट्रेशन inside the valence band, that we will discuss in the next lecture. तो जो इसका जो derivation होगा वो भी more or less same रहेगा, उसके अंदर कुछ changes हमें मिलेंगे, but जो dependence रहेगी वो dependence किसकी रहेगी, Fermi Dirac function की and density of the states की। Right? So this is all about for today lecture. So do you have any doubt in today lecture?